السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة مباركة الفاتحة. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. الصلاة والسلام وتحية والإكرام على سيد أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين طه وياسين شفيع المذنبين امام الحرمين والقبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب كعبة وقوسين جد الحسن والحسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين مولانا ومولى الثقلين سيدنا ونبينا وشفيعنا وہ طبیبنا وہ حبیبنا وہ کریمنا وہ امامنا وہ ملجانا وہ مغیثنا وہ اولنا وہ اوسطنا وہ آخرنا وہ کلنا حضور جناب ابو القاسم احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اہل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین المنتخبین المنتجبین الغر المیامین واصحابہ المتقین المنتخبین المنتجبین ولعنت اللہ علی اعدائہم اجمعین من یومنا ھذا الی قیام یوم الدین اما بعد فقط قال اللہ تعالی فی الفرقان الحمید والمحکم کتابہ المجید وقوله الحق بسم اللہ الرحمن الرحیم یوم ندعو کل اناس بامامہم صدق اللہ المولانا العلی العظیم وبلغنا رسوله النبی الامین الکریم ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین. ایک بار دیگر درود پڑھے سب مل کر محمد و آل محمد. اللہ کی رضا، اہل بیت کی عطا، جناب سیدہ کا حکم، مومنین لکھنؤ کی محبتیں، امام زمانہ ٹرسٹ کے ممبران کا خلوص، محترم صارم مہندی بھائی کی محبت، یہ ساری چیزیں جب مشترکہ طور پر ایک جگہ جمع ہو گئی تو میں آپ کے روبرو آ گیا. اور عزیزان گرامی قدر، وہ برادران ملت اسلامیہ، وہ بندگان توحید و عاشقان رسول و آل رسول، گدایان دربار بطول، مولا آپ سبوں کے جذبہ ایمانی کو زندہ اور سلامت رکھے. بحمد اللہ تعالی و بفضل اللہ اور ماشاءاللہ جس سن 2020 کے عشرہ محرم کا آغاز گزشتہ کل سے لکھنؤ کے اس عظیم الشان امام بارگاہ آصفی
یہاں سے انعقاد ہو چکا ہے اور کل میں نے آپ لوگوں کے درمیان اس عشرے کے موضوع کا بھی اعلان کر دیا کہ انشاءاللہ مسلسل یہاں ہماری گفتگو امامت من جانب مشیت اس عنوان کے تحت انشاءاللہ روزانہ ہم مسلسل اس عشرہ محرم میں گفتگو کریں گے اور آپ لوگوں کے سامنے روز معروضات پیش کیے جائیں گے، اور انشاءاللہ رات کو ستین آباد میں جو عشرہ ہو رہا ہے 8 بجے، انشاءاللہ وہاں پر بھی کل سے توحید اور حجت کے عنوان پر ہم نے گفتگو شروع کر دی ہے۔ کل میں نے آپ لوگوں کے سامنے جو معروضات پیش کیے تھے تو یہاں تک ہم پہنچے تھے کہ عیسیٰ علیہ السلام جب اپنی پاکیزگی کا اعلان کرتے ہیں تو یہ ثابت کرنے کے لیے کہ میں پاک ہوں کہتے ہیں انی عبداللہ، میں پاک ہوں اس لیے کہ میں اللہ کا بندہ ہوں، مگر وہی اللہ قرآن میں کہتا ہے سبحان الذی اسرا بعبدہ، پاک ہے وہ ذات جو اپنے عبد محمد کو لے گئی، یعنی عیسیٰ کہہ رہے ہیں میں پاک ہوں اس لیے کہ میں اللہ کا بندہ ہوں، اور اللہ کہہ رہا ہے میں پاک ہوں اس لیے کہ میں محمد کا خدا ہوں۔ اللہ جانے لکھنؤ کہاں موجود ہے، بھائی بات گفتگو آپ تک پہنچ رہی ہے، عیسیٰ کہہ رہے ہیں میں پاک ہوں اس لیے کہ میں اللہ کا بندہ ہوں، اللہ کہہ رہا ہے میں پاک ہوں اس لیے کہ میں محمد کا خدا ہوں۔ پوری توجہ کیجیے گا، اب وہی محمد جب اپنے بستر پر اپنی چادر میں اپنے تمام اہل بیت کو جمع کر لیا، اور بلکہ اہل بیت کو نہیں اہل بیت کو جمع کر لیا، دیکھیے اس جملے پر غور کیجیے گا، اہل بیت کو نہیں اہل بیت کو جمع کیا، بھائی قرآن کی آیت آئی سب جانتے ہیں ماشاءاللہ شب جمعہ میں ہر انسان حدیث قصہ پڑھتا ہے، بھائی علی فاطمہ حسن حسین سب کے سب چادر کے اندر آ گئے، تفسیر در منصور میں امام جلال الدین سیوطی، اتنا بڑا مفسر عالم اسلام کا، امام جلال الدین سیوطی لکھتے ہیں کہ جب علی فاطمہ حسن حسین سب چادر کے اندر آ گئے تو ام المومنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا انہوں نے اللہ کے رسول سے اجازت مانگی کہ آقا کیا مجھے بھی اجازت ہے کہ میں چادر کے اندر آ جاؤں؟ اللہ کے رسول نے کہا کہ ام سلمہ آپ خیر پر ہیں مگر چادر تطہیر میں نہیں آ سکتی، اللہ جانے لکھنؤ کہاں ہے، آپ خیر پر ہیں مگر ہم پنجتن کے ساتھ چادر میں نہیں آ سکتی۔ عجیب بات ہے، جب خیر والی چادر میں نہیں آ سکتی تو شر والے چادر میں کیسے آئیں گے؟ ایک صلوات پڑھے محمد والے محمد پر، تو یہ پانچوں تن جب چادر کے اندر جمع ہو گئے تو جبریل نے پوچھا یا رب ومن تحتل کے ساتھ، اے پروردگار اس چادر کے نیچے کون ہیں؟ میں نے کہا جبریل تم تو کم از کم تم تو مولوی جیسے نہیں ہو، بھائی مولوی بھول سکتا ہے آپ کیسے بھول سکتے ہیں؟ بھول گئے جبریل جن کے گھر میں جا کر جھولا جھلاتے تھے، جن کے گھر میں جا کر غلامی کرتے تھے، جن کے گھر میں رضوان بن کر جاتے تھے، جبریل آج پہچان نہیں پا رہے ہو کون ہیں؟ جبریل نے کہا پہچانتا ہوں کون ہے، جانتا ہوں چادر کے نیچے کون ہے۔ جبریل جب جانتے ہو تو پوچھ کیوں رہے ہو چادر کے نیچے کون ہے؟ کہا شبیر وارسی تو نے قرآن نہیں پڑھا، میں نے کہا کیا ہے قرآن میں؟ کہا قرآن میں اللہ جب موسیٰ سے پوچھ رہا تھا موسیٰ بتاؤ تمہارے ہاتھ میں کیا ہے، موسیٰ بتاؤ تمہارے ہاتھ میں کیا ہے، تو بھائی ایک سمپل سا جواب تھا نا، بہت آسان سا جواب تھا کہ موسیٰ اللہ سے یہ کہتے پروردگار میرے ہاتھ میں عصا ہے، میرے ہاتھ میں عصا ہے، مگر موسیٰ نے یہ نہیں کہا کہ میرے ہاتھ میں عصا ہے، بلکہ موسیٰ نے اللہ سے کہا پروردگار یہ وہی ہے جس سے میں بکریاں چراتا ہوں، یہ وہی ہے جس سے میں دریاؤں میں راستے بناتا ہوں، یہ وہی ہے جس سے میں معجزے دکھاتا ہوں، یہ وہی ہے جس سے میں فرعونیت کا مقابلہ کرتا ہوں۔ میں نے
करने का मूसा, अल्लाह ने तो आसान सा सवाल पूछा है कि तुम्हारे हाथ में क्या है, बता दो ना कि ऐसा है, ये कसीदे क्यों सुना रहे हो? मूसा जवाब देंगे, जो तेरे जैसा मुल्ला जानता है अल्लाह नहीं जानता। अल्लाह नहीं जानता कि मेरे हाथ में क्या है, तो भाई अल्लाह ने मूसा से पूछा क्यों? इसलिए पूछा कि अल्लाह चाहता था कि मूसा आज खुद असा का कसीदा पढ़कर सुना दे। जिब्रील ने कहा कि मैं भी जानता हूँ चादर के नीचे कौन है, मगर अल्लाह से पूछ रहा हूँ ताकि अल्लाह खुद अहले बैत का कसीदा पढ़कर सुना दे। एक सलावत खुद चाहता है। जिब्रील ने कहा मैं चाहता हूं कि अल्लाह खुद बचा दे, खुद बयान कर दे कि अहले बैत की अजमत क्या है, अल्लाह खुद अहले बैत का कसीदा पढ़कर सुना दे। और अल्लाह ने भी क्या खूब कसीदा सुनाया, अल्लाह ने भी कहा قال الله يعلم يا ملائكتي وسكان السماوات وعزتي وجلالي اني ما خلقت سماء مبنيا ولا ارض مدهيا ولا قمر منيرا ولا شمس مزيا ولا فلك يدور ولا بحر يجري الا في محبه هؤلاء الخمسه الذين هم تحت الكساء। मुझे कसम है अपने इज्जत और जलालत की के अर्श से लेकर फर्श तक के तमाम मखलूक ये जान ले कि मैंने जो चांद को चांदनी दी है, मैंने जो सूरज को रोशनी दी है, मैंने जो आसमानों को बुलंदी दी है, मैंने जो जमीनों को पस्ती दी है, मैंने जो हवाओं को आवारगी दी है, मैंने जो फूलों को महक दी है, मैंने जो तारों को चमक दी है, मैंने जो आदम को इल्म दिया, मैंने जो मूसा को हैबत दी, मैंने जो नूह को तकवा दिया, मैंने जो मूसा को जलाल दिया, मैंने जो यूसुफ को जमाल दिया, ये सिर्फ इन पांचों के सदके में जो चादर के नीचे। एक बुलंदतरीन सलावत पढ़े सब मिलकर मोहम्मद वाल मोहम्मद। देखिए मुझे ना ऐसी मजलिसें पसंद हैं, ना ऐसी महफिलें पसंद हैं, ना ऐसे जलसे पसंद हैं जहां नारा हैदरी का बायकॉट हो। हाँ ताली हमेशा दोनों हाथ से बजती है। मैं मिंबर से इबादत करूं, आप फर्श से इबादत करें। आप फर्श पर बैठे हैं इसका मतलब यह नहीं है कि आप कमतर हैं। तशरीफ लाएं मीसम भाई, एक सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आप फर्श पर बैठे हैं इसका मतलब यह नहीं है कि आप कमतर हैं। मैं मिंबर पर बैठा हूं इसका मतलब यह नहीं है कि मैं बुलंदतर हूं। जो कायनात का सबसे बड़ा मौला है ना, वो फर्श पर बैठता था। जब किसी ने पूछा मौला आप हमेशा जमीन पर क्यों बैठते हैं, मौला ने कहा वजह यह है कि जमीन पर बैठने वालों को गिरने का खतरा नहीं होता। एक सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। या रब्बे वमन तहतल किसा, कौन है चादर के नीचे। अल्लाह ने भी कसीदा सुनाया कि मैंने आसमानों को बुलंदी दी इनके सदके में, मैंने चांद को चांदनी दी इनके सदके में, मैंने फूलों को महक दी इनके सदके में, मैंने तारों को चमक दी इनके सदके में। और आखिर एंड में अल्लाह ने कहा हुम फातिमतो वाबूहा वाबालोहा वाबनूहा। ये फातिमा है, ये फातिमा के बाबा हैं, ये फातिमा के शोहर हैं, ये फातिमा के बच्चे हैं। मैंने कहा परवरदिगार मरकज़े तारूफ फातिमा को क्यों बनाया, मरकज़े तारूफ अपने नबी को बना था। अल्लाह कहेगा तू बड़ा भोला मौलवी है, अगर मरकज़े तारूफ मोहम्मद को बना दिया तो आगे चल के मौलवी जिसे चाहेगा उसे अहले बैत में शामिल कर देगा। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर।
को बना दिया अपने नबी को, तब बाद में 1400 बरस के बाद हिंदुस्तान के किसी गली में पैदा होने वाला मुल्ला ये कह देगा कि ये मरकजे तारुफ मोहम्मद है, तो मोहम्मद के रिश्तेदार को अहले बैत कहते हैं। मैंने जमाने को पैगाम दिया है कि फकत रसूल के रिश्तेदार को अहले बैत नहीं कहते, बतूल के रिश्तेदार। एक बुलंदरीन सलावात पड़े इसी तरह मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। यानी आप देख रहे हैं अल्लाह तारुफ करवा रहा है कि ये मोहम्मद के बाबा है, तवज्जो, ये नबी के बाबा हैं, और नबी कह रहे हैं मैं फातिमा का बाबा हूं। अब तक मजमा नहीं पहुंचा, मैं देखता हूं अदमते फातिमा पर कौन खामोश रहता है। भाई ईसा ने बताया कि मैं पाक हूं इसलिए कि मैं अल्लाह का बंदा हूं, अल्लाह ने बताया मैं पाक हूं इसलिए कि मैं मोहम्मद का खुदा हूं, और मोहम्मद ने बताया कि मैं पाक हूं इसलिए मैं फातिमा का बाबा। आहिस्ते से दरूद पढ़े आप लोग जितना आहिस्ते से सुन रहे हैं, आहिस्ते से दरूद पढ़िए सब मिलकर। देखिए मैं बहुत माजरत के साथ, आप लोग मुझसे बहुत ज्यादा इल्म रखते हैं, मगर खजाने वहां नहीं लुटाए जाते जहां लेने वालों को कदर ना हो। कसम खुदा की ये फ़ज़ाइल अहले बैत का ख़ज़ाना है जो आप लोग सुन रहे हैं। कसम खुदा की अली के ज़िक्र पे कम अज़ कम खामोश मत रहो, इसलिए कि अली का नाम लेने पर वही शर्माता है, किसी का भी नाम लेने पर नारा लगाने पर वही शर्म महसूस करता है जिसके पीर ने उसे किसी मैदान में शर्मिंदा किया हो। पढ़ दिया जुमला लखनऊ का मैंने, सब मिलकर सब मिलकर। वाबुहा वाबालुहा वाबनुहा, ये फातिमा हैं, उनके बाबा हैं, उनके शोहर हैं, उनके बेटे हैं। एक टेक्निकल वजह भी बताता हूं आपको कि वजह क्या थी कि जनाबे सैयदा को मरकज़े तारुफ बनाया। वजह क्या थी? वजह ये थी कि अगर अल्लाह जनाबे जहरा के अलावा सलामुल्लाह अलैहा, एक बुलंदतरीन सलावात पढ़े, अगर अल्लाह जनाबे सैयदा के अलावा किसी को भी अहले बैत में मरकज़े तारुफ बनाता तो क्या होता? मसलन अल्लाह कह सकता था ये मेरा नबी है, उसकी बेटी है, उसके दामाद हैं, उसके नवासे हैं, अहले बैत में दूसरे दर्जे पर दूसरा नाम मौला अली का। अल्लाह ये भी कह सकता था कि ये अली है, मेरा वली है, उसके भाई हैं, उसके ससुर हैं, उसकी जौजा हैं, उसके बच्चे हैं। अल्लाह इमाम हसन के दरिया भी तारुफ करवा सकता था कि ये हसन हैं, ये उसके नाना हैं, ये उसके बाबा, ये उसकी माँ, ये उसका भाई। अल्लाह मौला हुसैन के दरिया भी तारुफ करवा सकता था, ये हुसैन हैं, ये सैयदु शहदा है, ये उसके नाना, ये उसके बाबा, ये उसकी माँ, ये उसका भाई। मगर अल्लाह ने फकत जनाबे जहरा को मरकज़े तारुफ क्यों बनाया? हुम फातिमतो वाबुहा वाबालोहा वाबनुहा। वजह यह है कि अगर अल्लाह अपने नबी के दरिया अहले बैत का तारुफ करवाता तो नबी के जो अहले बैत थे, जो चादर के नीचे थे, उनमें नबी के साथ कुछ रिश्ते तो डायरेक्ट थे मगर कुछ रिश्ते इनडायरेक्ट थे। भाई टेक्निकल वजह बयान कर रहा हूं लखनऊ वालों, आप पूछेंगे वो कैसे? भाई अगर अल्लाह कहता ये मोहम्मद है, ये मोहम्मद का भाई अली, डायरेक्ट रिश्ता, मगर ये भी डायरेक्ट रिश्ता नहीं होता इसलिए कि चचा का बेटा है। तवज्जो, चचा के बेटे हैं, इनडायरेक्ट रिश्ता। अगर अल्लाह जनाबे रसूल अल्लाह से कहे के दरिया तारुफ करवाता जनाबे जहरा का,
कि ये फातिमा ये रसूल की बेटी है, ये डायरेक्ट रिश्ता होता, मगर अली चचा का बेटा है, इनडायरेक्ट रिश्ता, बीच में चचा आ गया। अगर इमाम हसन हुसैन का तारुफ रसूल के दरिया करवाता तो बेटी के बेटे हैं, अल्लाह जाने मजमा कहा है, इनडायरेक्ट रिश्ता। अगर अल्लाह अली के दरिया तारुफ करवाता कि ये अली के भाई हैं तो अली के चचा का बेटा है हमारा नबी, इनडायरेक्ट रिश्ता। तवज्जो, और जनाबे जहरा से और हसन हुसैन से डायरेक्ट रिश्ता, मगर नबी से इनडायरेक्ट रिश्ता। अगर अल्लाह हसन हुसैन के दरिया तारुफ करवाता तो हसन हुसैन की माँ के बाबा है रसूल अल्लाह। तवज्जो, इनडायरेक्ट रिश्ता डायरेक्ट रिश्ता नहीं है। पूरे अहले बैत में वह चादर तखीर में वो फातिमा अकेली थी जिसका सबसे डायरेक्ट रिश्ता, अल्लाह जाने मजमा कहा है। सिर्फ जनाबे जहरा थी, फातिमा के बाबा बीच में कोई नहीं है, फातिमा के शौहर बीच में कोई वसीला नहीं है, फातिमा के बेटे बीच में कोई वसीला नहीं, डायरेक्ट रिश्ता है अल्लाहु अकबर अहले बैत का। और फिर जिब्रील आयत लेकर आया, इन्नमा सूरह अहज़ाब की 33वीं आयत, 33वें सूरह की 33वीं आयत, इन्नमा युरीदुल्लाहु ले युज़हिबा अन्कुम रिज़्स अहलल बैत वा युतहिरकुम तत्हीरा। एक सलावत पढ़े आप सब मिलकर मोहम्मद वाले में। तवज्जो, मुझे आयत तथहीर पर पूरी मजलिस नहीं पढ़नी है, मौजू से रिलेट कर रहा हूं। अभी आपने देखा ना, एक पाकिस्तान से एक नमक हराम जिसने बीबी सैयदा के शान में तौहीन की, फकत नमक हराम नहीं था, वलदुल हराम भी था, फकत वलदुल हराम नहीं था, नुतफा हराम भी था। तवज्जो, इसलिए कि जहरा के शान में गुस्ताखी हलाल ज़ादे नहीं, हराम ज़ादे ही कर सकते हैं। एक सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। अब मैं कायम हूं अपने जुमलों पर जो कह रहा हूं, कोई दलील मांगेगा तो साबित भी कर दूंगा इंशाल्लाह। पूरी तवज्जो, उसके खिलाफ बहुत मुहिब्बान अहले बैत ने बोला, कुछ हमारे बहुत से उलमा ने भी जवाब दिया, मगर कुछ ने जवाब देने के चक्कर में खतरनाक डंडी मार दी। तवज्जो, मैं नाम नहीं लूंगा, हम अहले बैत के चाहने वाले बीमारी के दुश्मन हैं, बीमार के दुश्मन नहीं हैं। यहाँ बीमारी भगाई जाती है, बीमारों को नहीं भगाया जाता, सारे बीमारों का तो इलाज यहीं पर होता है। तवज्जो है, एक जुमला आयत तथहीर से जब अहले बैत की तहारत को साबित किया, एक बहुत बड़े मौलवी साहब ने, नाम नहीं लूंगा मैं, उनके इल्मी कारनामे का मैं खुद भी कायल हूँ, जो चीज़ सही है वो सही है। मौला अली ने फरमाया ना, हम उन लोगों में से नहीं हैं जो सारे जिस्म को छोड़कर फकत जख्म पे जाके बैठ जाते हैं, तो जिसकी जो अच्छाई है वो अच्छाई है मेरे हाथ। उनके इल्मी कारनामों का मैं खुद कायल हूँ, मगर एक खतरनाक डंडी मारी उन्होंने। अब पता नहीं लोगों ने महसूस किया कि नहीं, मैंने तो बड़ा महसूस किया, इसलिए कि जो अहले बैत के जाकिर होते हैं वो वकीले जहरा होते हैं, हम अहले बैत के वकील हैं, और हम जब स्टडी करते हैं तो बाल की खाल निकालते हैं। तवज्जो, हम अली के जाकिरों से मुल्ला इसीलिए घबराते हैं कि हम बाल की खाल निकालते हैं, हम उस एंगल से सोचते हैं जिस एंगल से एक वकील मुकदमा सोचता है। पूरी तवज्जो, उन्होंने इस आयत से अहले बैत की तहारत को साबित की, मगर साथ साथ उन्होंने ये भी कह दिया कि इससे पहले चूंकि मुसलसल अजवाज मुतहरात का जिक्र हो रहा था, और फौरन ये आयत आ गई सूरह अहज़ाब में, तवज्जो 28वीं 29वीं आयत से मुसलसल अजवाज का जिक्र था, और अचानक 33वीं आयत में अल्लाह ने ये आयत नाजिल कर दी, इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज़्सा अहलल बैत, यानी कि वो दुनिया को ये फिक्र देना चाह रहे थे कि आयत तथहीर में अजवाज भी शामिल हैं। आप देखिए, हम अजवाज की अजमतों का इनकार नहीं करते, तवज्जो कीजिएगा, जिसकी जो अजमत है वो अजमत उसकी जगह है, मगर रिंद को जाम ना दो, शेख को अहराम ना दो, जिसका जो अहल ना हो उसको वो इनाम ना दो, हैं, जो जहाँ पर है उसको वहीं रहने दीजिए भाई, उसको वहीं रहने दीजिए जो जहाँ पर है। तवज्जो, अजवाज का एहतराम ठीक है अपनी जगह, कुरान ने उम्महातुल मोमिनीन का, वो वहीं रहने दो। तवज्जो, आप कौन होते हैं, हम कौन होते हैं किसी को बढ़ा दे या घटा दे, तवज्जो कीजिएगा। अब उन्होंने अपनी गुफ्तगू में ये साबित किया कि चूंकि मुसलसल जिक्र होता आ रहा था,
और अचानक ये आयत तथीर आ गई तो इसमें वो भी शामिल है। तो भाई कुरान का मिजाज आप नहीं जानते, आदम का जिक्र होता चला आ रहा है, अचानक अल्लाह ने मूसा का जिक्र कर दिया, तो क्या आदम और मूसा का वाकया रिलेटेड है? तवज्जो, रिलेटेड तो नहीं है। तवज्जो, नूह का जिक्र हो रहा, अचानक अल्लाह ने लूत का जिक्र कर दिया, तो क्या रिलेटेड है? नहीं। तवज्जो कीजिएगा, ये कुरान का मिजाज है। साइंस की गुफ्तगू करते करते अचानक अल्लाह मैथमेटिक्स पे आ जाता है, हिस्ट्री की गुफ्तगू करते करते अल्लाह फौरन जोग्राफिया पे आ जाता है, यही तो कुरान है। और कुरान बगैर अहले बैत के समझ में नहीं आने वाला, तवज्जो कीजिएगा, यही कुरान का मिजाज है। अच्छा, अब उन्होंने क्या कहा कि भाई आयत तथहीर में अहले बैत भी शामिल हैं। अभी मैं एक रिवायत पढ़कर गया, तफसीर दुर्र मंसूर, इमाम जलालुद्दीन सुयूती, तवज्जो कीजिएगा क्या फरमाते हैं कि जब चादर तथहीर में अली, फातिमा, हसन, हुसैन और रसूल जमा हो गए तो उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा ने आकर इजाजत मांगी कि मैं भी आ जाऊं, मैं भी आ जाऊं, मैं भी आ जाऊं। नबी ने कहा नहीं, तुम खैर पर हो मगर चादर में नहीं आ सकती। अरे जाकर इमाम जलालुद्दीन सुयूती से ही पूछ लो कि अगर नबी की बीवियां तथहीर में शामिल होती तो नबी आने से मना नहीं फरमाते। एक सलावात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। सब मिलकर और थोड़ा आयत का तेवर मुलाहिजा करना नौजवानों, अल्लाह ने आयत में अहले बैत नहीं कहा है। इसीलिए मैं कहता हूं ना कि अभी तक जिन मनहूसों को सही से लखनऊ की उर्दू समझ में नहीं आई है वो चले हैं अरब की अरबी समझने। तवज्जो कीजिएगा भाई, आयत तो देखो मेरी जान, आयत में अहले बैत नहीं है, आयत में अहलल बैत है। अल्लाह ने अलीफ लाम का इजाफा किया है। अच्छा, ये कुरान का कायदा है, अरबी का कायदा है, जहां अल आ जाए ना, अलीफ लाम यानी दा, ये इंग्लिश का दा, अरबी का अलीफ लाम अल, वहां पर आम शख्सियतें मुराद नहीं होती, खास लोग मुराद होते हैं। नहीं पहुंचा मेरा मजमा भाई? मेरी जान, मैं बैठ कर कहूं किताबुन, इट मीन्स कोई भी किताब हो सकती है, एक्स वाई जी, पर अगर मैं कहूं अल किताब, इट मीन्स कि आम किताब मुराद नहीं है, कोई खास किताब मुराद है। तो अल्लाह आयत में अहले बैत नहीं कह रहा है, अहलल बैत कह के अल्लाह ये बता रहा है कि आम रिश्तेदार नहीं, खास रिश्तेदार मुराद हैं। तवज्जो तवज्जो तवज्जो, नहीं नहीं नहीं, इतनी आसानी से समझ गए तो मैं कलकत्ते से किस लिए आता? पूरी तवज्जो, आम लोग मुराद नहीं है, खास लोग मुराद हैं। रिश्तेदारी होती है दो कैटेगरी की, टू टाइप्स ऑफ रिलेशनशिप, दो तरह की रिश्तेदारी होती है दुनिया में, एक आम रिश्तेदारी, एक खास रिश्तेदारी। फर्क क्या है मेरी जान? आम रिश्तेदारी उस रिश्तेदारी को कहते हैं जिसे हम बनाते हैं, खास रिश्तेदारी वो रिश्तेदारी है जिसे अल्लाह बनाता है। नहीं पहुंचे, नहीं पहुंचे भाई। आम रिश्तेदारी क्या है? दोस्ती का रिश्ता, फ्रेंडशिप का रिश्ता, मेरी मर्जी जिससे चाहे दोस्ती कर लूं, काले से करूं, गोरे से करूं, जईफ से करूं, जवान से करूं, मेरी मर्जी। मैंने सारिम भाई से दोस्ती की, मेरी मर्जी। मैंने मीसम भाई से दोस्ती की, मेरी मर्जी, मेरी मर्जी। हम जिससे चाहे दोस्ती करें, सैयद से करें, पठान से करें, गरीब से करें, अमीर से करें, हिंदू से करें, मुसलमान से करें, हमारी मर्जी। ये वो रिश्ता है जो हम डिसाइड करते हैं, दोस्ती का रिश्ता, ये है आम रिश्तेदारी। दूसरा रिश्ता, मेरी बहनों तुम नाराज मत होना, दूसरा रिश्ता है बीवी का रिश्ता, ये भी हम डिसाइड करते हैं मीसम भाई कि हमारी बीवी कौन होगी, गोरी होगी, काली होगी, लंबी होगी, नाटी होगी, मोटी होगी, छोटी होगी, ये हम डिसाइड करते हैं। तीसरा रिश्ता, ससुर का रिश्ता, हम डिसाइड करते हैं हमारा ससुर कौन होगा, गरीब होगा, अमीर होगा, काला होगा, गोरा होगा, उद्योगपति होगा, भिखारी होगा, हम डिसाइड करते हैं। चौथा रिश्ता, सास का रिश्ता, ये हम डिसाइड करते हैं हमारी सासू माँ कौन होगी, लंबी होगी, छोटी होगी, नाटी होगी, बड़ी होगी, खड़ी होगी, हम डिसाइड करते हैं। मगर एक वो रिश्ता है जो अल्लाह बनाता है, जैसे औलाद का रिश्ता, ये हम तय नहीं करते हमारी औलाद कौन होगी, अल्लाह तय करता है। भाई बड़ा से बड़ा मौलवी हो, बीवी प्रेग्नेंट है, पहले से दावा नहीं कर सकता कि बेटा होगा या बेटी, अल्लाह बेटा दे तो भी कबूल करना पड़ेगा, अल्लाह बेटी दे तो भी कबूल करना पड़ेगा। भाई पोतों का रिश्ता, नवासों का रिश्ता, ये हम डिसाइड नहीं करते, ये अल्लाह डिसाइड करता है। यानी अहले बैत कह के अल्लाह बता रहा है
है कि अहले बैत से वो रिश्तेदार मुराद है जिसे मुल्ला नहीं अल्लाह डिसाइड करता है। सब मिलकर, सब मिलकर हैं जिसे हम डिसाइड करते हैं। तवज्जो कीजिएगा भाई, आखिर वजह क्या थी, वजह क्या थी भाई? आयते तथहीर कब नाजिल हुई? तवज्जो कीजिएगा, आयते तथहीर कब नाजिल हुई? और आयते तथहीर में आम घर वाले नहीं, खास घर वाले शामिल हैं। वजह यह है कि नबी ने घर के अंदर एक घर बनाया। अल्लाह जाने लखनऊ कहा है भाई, चादर ओढ़कर नबी ने घर के अंदर एक घर बनाया। या रसूल अल्लाह, चादर ओढ़ने की जरूरत क्या थी? क्या तू मौलवी का मिजाज नहीं जानता? अगर मैं चादर के नीचे अली, फातिमा, हसन और हुसैन को शामिल ना करता और फिर आयते तथहीर आ जाती तो मौलवी कहता आयते तथहीर छत वालों के लिए नाजिल हुई है। मैंने बताया तथहीर छत वालों के लिए नहीं, चादर वालों के लिए। छत वालों के लिए नहीं, उनके लिए आयत नहीं आई है जो छत के नीचे थे, उनके लिए आयत आई है जो चादर के नीचे थे। तवज्जो कीजिएगा, तो अल्लाह कह रहा है सुभान अल्लज़ी असरा बिअब्दिही, पाक है वो जात जो अपने मोहम्मद को ले गई। कहां तक ले गई? सुभान अल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलम मिनल मस्जिद अल हराम इलल मस्जिद अल अक्सा अल्लज़ी बारकना हौलहू लिनुरीहू मिन आयातिना। अल्लाह कह रहा है मीनल मस्जिद हराम, मस्जिद हराम से, तवज्जो, काबे से इलल मस्जिद अक्सा, मस्जिद अक्सा तक, तवज्जो आखिरी आदमी तक। अल्लाह कह रहा है पाक है वो जात जो मोहम्मद को काबे से ले गई। लखनऊ वालों तुम्हारा जुमला, अल्लाह कह रहा है पाक है वो जात जो मोहम्मद को काबे से ले गई, काबे से ले गई, काबे से ले गई। अब मेरा हक है कि मैं मौलवियों से पूछूं कि भाई जो जात मोहम्मद को काबे से ले गई, जब वो इतनी अफजल है तो जो जात मोहम्मद को काबे तक ले गई। एक सलावत पढ़े, जो जात मोहम्मद को काबे से ले गई, मिनल मस्जिद हराम, काबे से, मस्जिद मेन यानी से, एला यानी तक, मिनल मस्जिद हराम जो मोहम्मद को काबे से ले गई, तवज्जो, तो वो जात इतनी पाक जो मोहम्मद को काबे से ले गई, तो वो जात कितनी पाक होगी जो मोहम्मद को काबे तक ले गई। अब लखनऊ का नौजवान मुझसे पूछेगा ना कि शब्बीर अली वारसी, जरा सस्पेंस तो तोड़ो, जरा बताओ तो सही कौन जात है जो मोहम्मद को काबे तक ले गई। उठाकर पढ़ना मुसलमानों की बहुत बड़ी सीरत, आलम इस्लाम की सीरत इब्ने हशाम, इमाम इब्ने हशाम फरमाते हैं, तवज्जो, आज भी दीवाने अबू तालिब में वो अशआर मौजूद है। और सीरत इब्ने हशाम में इमाम इब्ने हशाम ने ये वाकया लिखा, क्या हुआ? काब सारे मक्के में कहत पड़ा, सारे मक्के में खुश्क साली पड़ी, कहत पड़ा, तवज्जो, पानी का एक कतरा आसमान से नहीं बरस रहा है। सारे मक्के के मुशरिकीन अपने अपने खुदाओं से मांगने लगे, तवज्जो, सब अपने अपने खुदा से मांग रहे हैं ना, अनगिनत खुदाओं के परस्तार हैं ना मक्के वाले। कोई पेड़ से मांग रहा है, कोई चांद से मांग रहा है, कोई सूरज से मांग रहा है, कोई लोहा से मांग रहा है, तवज्जो कीजिएगा, कोई दरख से मांग रहा है, कोई पेड़ पौधों से मांग रहा है। और जब से सबसे मांगते मांगते थक गए ना, तो मुशरिकों के तीन सबसे बड़े खुदा थे। अल्लाह जाने ये जुमला अगर लखनऊ नहीं समझ सका तो शब्बीर वारसी कहाँ पड़ेगा। तीन सबसे बड़े खुदा थे मुशरिकों के, लातो, हुबलो, उज्जा, तवज्जो, तवज्जो, तवज्जो। सारे मुशरिक जाकर अपने बड़े बड़े खुदाओं से मांगने लगे दुआ, लात पानी बरसा दे, हुबल पानी बरसा दे, उज्जा पानी बरसा दे, तवज्जो। मगर तीन से मांगते मांगते थक गए, पानी नहीं बरसा। जब तीन से काम ना चला तो लोगों ने कहा चलो पांच के दर पर। अल्लाह जाने मजमा कहा है, जब तीन खुदाओं ने
जब तीन खुदाओं ने मुशरिकों की नहीं सुनी तब मुशरिकों के सरदारों ने मिलकर डिसाइड किया कि दुनिया में जहां पर सब हार जाते हैं एक ऐसा दरबार है जहां से हाजतें पूरी होती है, वो दरबार है दरबार अबू तालिब का, वो बैदतुल बलद, वो वारिस काबा, वो वारिस अंबिया, वो वारिस आदम, वो वारिस मूसा, वो अली का बाबा। तवज्जो, वो अली का बाबा। आए सारे मुशरिक सरदार मिलकर हजरत अबू तालिब की चौखट पर एक मर्तबा दरवाजा दखल बाप किया। कसम खुदा की वलियों के सरदार का बाप दरवाजा खोल कर बाहर आया। अल्लाह अकबर। वलियों के सरदार का बाप, जन्नत के सरदार का दादा अबू तालिब एक मर्तबा अपने दरवाजे से निकले, कहने लगे क्या बात है, इतना बड़ा मजमा मेरे दरवाजे पर क्यों आया। अब अरब के मुशरिक सरदारों ने कहा, मक्के वालों ने कहा, पानी का एक कतरा नहीं बरस रहा है, सारे मक्के में खुशहाली है, सारे मक्के में कैद पड़ा है, हम अपने अपने खुदाओं से मांगते मांगते थक गए, ना लाख हमारी सुनते हैं, ना उज्जा हमारी सुनते हैं, ना हुबल हमारी सुनते हैं। अबू तालिब ने कहा, मेरे पास किस लिए आए हो? कहा, आपके पास इसलिए आए हैं हम कि आप काबे में चलकर अपने खुदा से दुआ कर दे। अल्लाह जाने लखनऊ कहा है। अरे आज के मुनाफिक मुल्लाओं के अकीदों को मैं मुशरिकों के अकीदों पर कुर्बान करता हूँ। वो मुशरिक थे मक्का के, मगर जानते थे हमारा खुदा और अबू तालिब का खुदा। मुशरिक थे मगर जानते थे हमारा खुदा और है, अबू तालिब का खुदा और है। तवज्जो, अब सरकारे अबू तालिब बैदतुल बलद रईस मक्का मर गया। वो मुनाफिक को अबू तालिब को गरीब कहता है, गरीब तेरी किस्मत है कठमुल्ला, ये तो वो अबू तालिब है जिसके वादी में 3 सालों तक इस्लाम फला है। शेबे अबी तालिब में मुसलमान जहां परवरिश पा रहा था उस वादी के मालिक का नाम है अबू तालिब। तवज्जो, अबू तालिब अपने घर से निकले, तवज्जो कीजिएगा, अबू तालिब को रहम आ गया। एक मर्तबा घर से निकले, अगर तन्हा निकलते तो मेरी तकरीर खत्म थी। और तारीख में सीरत इब्ने हिशाम ने लिखा कि अकेले नहीं निकले, गोद में नबूवत के सूरज को लिया, तो गोद में रिसालत के सूरज को लिया। 3 साल के हैं मोहम्मद, एक मर्तबा घर से निकले, खाने काबा तक गए, काबे के खिलाफ में मेरे नबी को मस किया और मस करके आसमान की तरफ देखा, और देखकर अबू तालिब ने कहा, वक्त का युस्तुस कल गमा मुबे बजे ही फिर मारुल जतामा इस्मतुल लिलारा मेली। ए परवरदिगार, तुझे इस मोहम्मद का वास्ता जिसके चेहरे की बरकतों से आसमानों से पानी बरसता है। तारीख ने लिखा, इतना पानी बरसा कि मक्के वाले सैराब हो गए। तब मौलवियों, तुम्हारे पास 2 ही ऑप्शन है, या तो आज के बाद पानी पीना छोड़ दे या अबू तालिब को काफिर कह दे। खबरदार, कभी ना कहना तुझे
नबी के वसीले से दुआ मांगना, चीख चीख कर पड़ेगा, है तेरा खावा मैं तेरे गीत गावा या रसूल अल्लाह। है जब मौलवी पढ़े ना तो उसका गिरेबान पकड़ के कहना, तूने ये तो बता दिया कि तू नबी का खाता था, ये भी तो बता नबी किसके घर खाते थे। हैं वो काली काली जुल्फों वाले रसूल, वो सुरमा लगाने वाले रसूल, सुरमा याद है, और फकत सुरमा नहीं खुरमा भी याद है, हैं? काली काली जुल्फे याद हैं, कभी सोचा कि उन जुल्फों पर कंघा कौन किया करता था, हैं? सुरमे याद हैं, कभी सोचा कि उन नाजनीन आंखों में सुरमा कौन लगाया करता था, उस जात का नाम अबू तालिब है। कसम खुदा की इस्लाम पर जो एहसान अबू तालिब का है वह किसी का नहीं। समेट दी मैंने गुफ्तगू। सारिम भाई भी परेशान है कि दो दिन से अब तक तो इमामत पे आई नहीं, तो मेरी जान फौरन बिरयानी थोड़ी बनती है, पहले चूल्हा जलता है, मसाले पड़ते हैं, हैं सारी चीज़ें, उसके बाद बिरयानी तैयार होती है। तवज्जो कीजिएगा, इस्लाम पे एहसान, इस्लाम की हर सांस पर एहसान अबू तालिब का है। करबला में जो लहू बह रहा था वो लहू अबू तालिब का था। आज़ादारों, आज मुहर्रम की 2 तारीख आ गई, कल इसी वक्त यहां मजलिस पढ़ रहा था, तुमने गौर किया कि ये 24 घंटे कितनी तेजी से गुजरे? तुम एहसास कर रहे हो ये दिन कितनी तेजी से गुजरते हैं? साल भर इंतजार करते हैं ना हम, मौला कब आपकी फरशादा पर बैठेंगे? मौला साल भर इंसान गुनाह कर करके थक जाता है, जब उसको कोई दर नजर नहीं आता तो इंसान जानता है एक ऐसा दर है दर हुसैन, जहां बड़े बड़े गुनाहों की माफी कबूल होती है। हजारों हुर से बड़ा गुनाहगार कौन होगा, हुर से ज्यादा खता किसने किया था? यह हुसैन वो है जो हुर की खता बख्श देता है। हुसैन का दरवाजा सबके लिए खुला है। आज़ादारों, 2 मुहर्रमुल हराम को जब हुसैन का काफिला करबला में पहुंचाना, तो यही हुर था जिसने हुसैन का रास्ता रोका था, जिसने हुसैन को कहा कि हम आपको आगे जाने की इजाजत नहीं देंगे। यही हुर था ना जिसने हुसैन के लजामे फरस पर हाथ दिया। आपको मालूम है लजामे फरस पे हाथ देना क्या था? जिस तरह हमारे मुल्क में किसी के गिरेबान को पकड़ना, इसी तरह अरब में किसी शहसवार के लजाम को पकड़ना। वो दिन आ गया था अहले बैत पर के लजामे फरस को पकड़ लिया। हुसैन ने एक जुमला कहा, तेरी माँ तेरे सोग में बैठी। हुर था, यजीद के लश्कर का सिपाही था, मगर रखता था हमारे फत। कहने लगा, हुसैन अगर आपकी माँ फातिमा ना होती तो फिर मैं भी आपकी माँ के लिए कुछ कहता। हज़ादारों, 2 मुहर्रम को हुसैन का काफिला रोक लिया गया। दिन दिन गुजरते चले जा रहे हैं। हज़ादारों, यही हुर है ना कि जिसने उमर साद को खत लिखा कि लश्कर भेजो, यही हुर है जिसने हुसैन का रास्ता रोका। मगर हाँ हज़ादारों, यही हुर है जब शबे आशूर आया। अल्लाहु अकबर, जब आशूर की रात आई तो हूर अपनी करवटें बदल रहा है, कभी खैमे से बाहर निकल रहा है, कभी खैमे के अंदर आ रहा है, कभी आसमानों की तरफ देख रहा है। हूर अजीब इस तरह भी कैफियत में है। एक मरतबा हूर के बेटे ने जब बाप की ये कैफियत देखी ना, एक मरतबा कहा, बाबा बाबा क्या वजह है बाबा, बड़े परेशान नजर आ रहे हो। कहा, बेटा बड़े कश्मकश में हूँ, बहुत परेशान हूँ। एक मरतबा बेटा कहने लगा, बाबा मुझे मालूम है आप यही सोच रहे हैं ना, एक तरफ हुकूमत है, एक तरफ शहादत है, एक तरफ यजीद है, एक तरफ नबी का नवासा है। एक मरतबा हूर ने कहा, नहीं बेटा, मैं तो ये सोच रहा हूँ एक तरफ जन्नत है, एक तरफ जहन्नुम है।
कहा बाबा जब ये तय कर लिया बाबा तो सोचना क्या है बाबा, बाबा जन्नत की तरफ चलते हैं बाबा। एक मर्तबा हूर ने कहा बेटे नहीं मैं रात के अंधेरे में नहीं जाऊंगा, अगर रात की तारीकी में हूर गया तो शायद कोई ये कह दे कि हूर अंधेरे में भाग गया, मैं सुबह के उजाले में जाऊंगा। हाँ दादा रो सुबह आशूर नमूदार हुई, हूर एक मर्तबा अपने गुलाम अपने बेटे को लेकर घोड़े में बैठकर हुसैन के काफले की तरफ बढ़ने लगा। हबीब इब्ने मज़ाहिर ने जब हूर को आते देखा एक मर्तबा लश्कर हुसैनी को जमा किया और कहा मौला हुसैन की हिफाजत करो, यजीद के लश्कर का सिपाही आ रहा है। हाँ दादारो हूर ने जैसे ही ये जुमला सुना एक मर्तबा आवाज दी मौला मैं तौबा के लिए आ रहा हूँ, मौला क्या मेरे जैसे की तौबा कबूल हो सकती है। अल्लाह अल्लाह आपको कोई गम न दे सिवाय गमे हुसैन के। हाँ दादा रो हुसैन के कानों में ये आवाज पहुंची ना एक मर्तबा अब्बास को कहा अब्बास जाओ मेरे मेहमान का इस्तकबाल करो, अकबर को कहा अकबर जाओ मेरे मेहमान का इस्तकबाल करो। दादा रो सुनेंगे जब हुसैन के खेमे से थोड़ा फासला रह गया ना एक मर्तबा हुर एहतरामन घोड़े से उतर गया, हुर ने अपने आंखों में पट्टी बांध रखी थी, हुर ने अपने हाथों को बांध रखा था, हुर चाहता था जिस तरह एक खताकार एक गुनाहगार मौला के दरबार में जाए। अजरक मिन अल्लाह अल्लाह आपको कोई गम न दे सिवाय गम हुसैन के। आजादारो हुर एक मर्तबा उतरा घोड़े से, हुर के आंखों में पट्टी बंधी थी। सुनोगे दादारो एक मर्तबा बेटे ने जोर से तकबीर की आवाज बुलंद की अल्लाह अकबर। दादारो हुर ने आवाज सुनी एक मर्तबा बेटे से कहा बेटा क्या हो गया, कहा बाबा शबी है पैगंबर अली अकबर आपके इस्तकबाल को आ रहे। हा दादारो हुर तड़प गया एक मर्तबा बेटे ने दो मर्तबा तकबीर की आवाज बुलंद की अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। एक मर्तबा हुर ने कहा बेटा अब क्या हो गया, कहा बाबा कमरे बनी हाशिम अब्बास आलमदार आपके इस्तकबाल को आ रहे हैं। हा दादारो अभी थोड़ा लम्हा गुजरा एक मर्तबा हुर के बेटे ने चेहरे पर तमाचे मारे, तीन मर्तबा आवाज बुलंद की अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। हुर ने कहा बेटा कयामत आ गई, कहा बाबा सर को झुका लो नबी का नवासा फरजंदे रसूल हुसैन। हाँ दादारो एक मर्तबा बेटे ने कहा जब मौला करीब आए बता देना, मौला करीब आए। बेटा ने कहा बाबा मौला करीब आ गए, कदमों में गिर गया हुर, कहने लगा मौला क्या मेरे जैसे खताकार की तौबा माफ। हाँ दादारो नबी के नवासे ने कहा हुर अंता खीफित दुनिया वाल आखरा, हुर मैंने तुझे माफ किया मेरे रब ने तुझे माफ किया, हुर तू दुनिया में भी मेरा भाई है, हुर तू आखरत में भी मेरा भाई है। हा दादारो हुसैन ने हुर को सीने से लगाया, हुर ने आंखों से पट्टी खोली। एक मर्तबा हुसैन ने कहा हुर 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 मैंने तो तुझे माफ कर दिया पर हुसैन भी तेरे सामने शर्मिंदा है। हुर ने तड़प कर कहा मौला मौला ऐसा क्यों कह रहे हैं, मौला आप क्यों शर्मिंदा है मौला। हुसैन ने कहा हुर कल जब तू दुश्मन बनकर आया था मैंने तुझे पानी पिलाया था, तेरे लश्कर को सैराब किया था, तेरे जानवरों को सैराब किया था, तुझे खजूरे खिलाई थी। हुर आज जब तू दोस्त बनकर आया तो मेरे पास ना पानी है ना खजूर है।